हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका क्रिकेट और आबायाशिशराठी पे। और आज हमारे साथ फिर से मौजूद है केविन अग्रवाल सर, जो कि एक स्पोर्ट्स फिजियो है। और सर से आज हम जानना चाहेंगे क्रंचेस के बारे में। सर एक्चुअली अब भी क्या हुआ है ये मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ कि जिससे मेरी पूरी थिंकिंग चेंज हो गई है। एक लड़का था जो बहुत क्रंचेस कर रहा था एब्स डेवलप करने के लिए, और मैं उसके साथ एक बैक पेन से शुरुआत हुई उसकी, और वो डॉक्टर के पास गया और मैं साथ में गया था। तो डॉक्टर ने बोला कि क्यों हुआ है पेन, तो क्रंचेस ओवरडू करने की वजह से। तो क्रंचेस हमने करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या कितना करना चाहिए, क्वांटिटी क्या है? क्योंकि हम जब एब्स प्रिपरेशन में जाते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि दिन के 500 क्रंचेस करें, ऐसा कुछ हफ्ते में एटलीस्ट ऐसे 2-3 दिन। और ऐसा भी सुना है कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो 2-3 हज़ार क्रंचेस करता है। तो क्या फैक्ट है, और हमने क्रिकेटर्स ने एज ए क्रिकेटर हमने कितने क्रंचेस करने चाहिए? तो जब आप कोर स्ट्रेंथनिंग की बात करते हो तब उसमें सिर्फ क्रंचेस नहीं होता है। जब आप बोलते हो कि मैं 6 पैक एब्स है मेरे, इसका ये मतलब नहीं कि आपका कोर 100% स्ट्रांग है। जब आप ट्रेन करते हो अपनी बॉडी को, क्रंचेस जब आप मारते हो तो वो रेक्टस एब्डोमिनस को स्ट्रेंथन करता है। रेक्टस एब्डोमिनस आपका यहाँ पे है। ओके। आप बोलते हो कि मेरे को मेरा वेस्ट लेंथ कम करना है, आप मेरे टायर्स कम करना है। क्रंचेस जब कर रहे हो आप एंटीरियर बॉडी को ट्रेन कर रहे हो। एक तो ये, सेकंड आप एक इम्बैलेंस क्रिएट करते हो। जब आप अब आपको आगे का पार्ट दिखता है बॉडी का। जब आप ये क्रंचेस कर रहे हो तब आप क्या कर रहे हो, इम्बैलेंस क्रिएट कर रहे हो पीछे के मसल्स के साथ आगे के बीच में। अगर ये आपका स्ट्रॉन्ग है, बैक आपका वीक है, तो सब चीज़ें वो खींचना चालू कर देगा। जो उसका लोडिंग जो बोलते हैं, इम्प्रॉपर लोडिंग जो होता है, उसके कारण प्रॉब्लली जो आपके जो पहचान वाले उनको बैक पेन हुआ होगा। मैंने ऐसे भी केसेस देखा है जिनमें बहुत क्रंचेस करते हैं, 1000 क्रंचेस करते हैं, डाइट उनका प्रॉपर नहीं है, किसी का कोई गाइडेंस नहीं है, और यंग एज में 18 ईयर्स 19 ईयर्स में स्लिप डिस्क हो गया उनको। ये सोच के कि मैं सिर्फ कोर स्ट्रॉन्ग कर रहा था, जो ओवर ट्रेनिंग हो रहा था, उनको रिक्वायर्ड ही नहीं था जो चीज़ जो कर रहे थे वो, और वो करते जा रहे थे। तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि जब आप क्रंचेस करते हो, मे बी आप 20 के 2 सेट्स, 20 के 3 सेट्स, ज़्यादा क्वांटिटी मैटर नहीं करता है, क्वालिटी ऑफ एक्सरसाइज मैटर करता है। बहुत सारे एक्सरसाइजेस करो और आप बोलो कि मेरे को इसका रिजल्ट मिलेगा, वैसा नहीं होता है। आप कम एक्सरसाइज करो, तरीके से करो, जितना लोड डालना है उतना ही करो, प्रोग्रेसिव ओवर ट्रेनिंग रखो उसमें, तो उसके हिसाब से आप ट्रेन कर सकते हो। सर बचपन से जब हम ग्राउंड पे प्रैक्टिस करते थे, क्रिकेट हमारा फिटनेस होता था, तो हमको बोलते थे कि 60 सेकंड में 1 मिनट में एटलीस्ट 60-70 क्रंचेस करना चाहिए। यस। तो वो अभी अवॉइड करना चाहिए। वो गलत है, वो टोटली गलत है। वो कैसा है कि सर 1 मिनट टोकना चाहूँगा कि अगर क्रंचेस कर रहे हो साथ में हम बैक पे भी वर्कलोड कर रहे हो, तो उसका बैलेंस मेंटेन करते हुए हम क्रंचेस बढ़ा सकते हैं क्या? मेरा ये क्वेश्चन है कि आपको क्रंचेस करना क्यों है? राइट। 6 एब्स बनाने के लिए, आपका परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए, स्ट्रॉन्ग करना, अपना कोर को स्ट्रेंथन करने के लिए आपको करना क्यों है? ये कहीं भी नहीं लिखा है कि आप बहुत सारे क्रंचेस करो और आप बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाओगे और इससे आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगा। तो अल्टीमेटली ये वो एक्सरसाइज है जो बहुत फैंसी बनाया उसको, कि अरे पेट दिख रहा है क्रंचेस मारो। कहीं भी ऐसा लिखा नहीं है कि जब आप क्रंचेस मारते हो आपका पेट कम होने वाला है। बहुत सारे अभी जो एक्सरसाइजेस होते हैं, जैसे पिलाटेस जो वर्कआउट होता है या क्रॉसफिट होता है, अभी हार्दिक पांड्या जो बैक इंजरी तो वो पिलाटेस ट्रेनिंग कर रहा है। वहाँ पे वो क्रंचेस नहीं कर रहा है, वहाँ पे वो एक्सरसाइजेस कर रहा है जो उसका कोर को स्ट्रॉन्ग बना रहा है, जो उसके स्पाइन को ज़्यादा स्टेबल बना रहा है। सो यही है कि आप बहुत क्रंचेस ना करिए, आप क्वांटिटी ऑफ एक्सरसाइजेस पे फोकस मत करें, आप क्वालिटी ऑफ एक्सरसाइजेस पे फोकस करें। तो क्या सर इससे एब्स बन जाएंगे आप? हाँ जी। मतलब एब्स कोर तो स्ट्रॉन्ग होगा। आप ये आपने स्पेसिफिकली बताया कि कोर डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग होगा, पर जो लोगों को एब्स बनाने हैं तो वो अगर सिर्फ क्वांटिटी इतना कम रखेंगे तो एब्स डेवलप होने में मदद होगी। आपका सबसे पहले पेट बड़ा क्यों? इम्प्रॉपर डाइट के कारण। अगर आपका डाइट गलत है तो आपको उतना वर्कआउट करना पड़ेगा कि आपने जो कैलोरी इनपुट किया है वो आप बर्न आउट कर पाओ, और उससे ज़्यादा बर्न आउट कर पाओ, ताकि जो भी स्टोरेज है बॉडी में वो बर्न होके निकल जाए। अगर आपका डाइट प्रॉपर है, ऑटोमेटिकली आपका पेट कम होना चालू हो जाएगा।
उसमें आप एक्सरसाइज इसलिए कर रहे हो कि आप एक तो उसको टोन अप कर दो ताकि वो शेप में आ जाए, एंड आपका कोर स्ट्रॉन्ग बना दे ताकि वो परफॉर्म बेटर करे। तो जब आप ट्रेन करते हो आपको प्रोग्रेसिव ओवरलोडिंग वाला प्रिंसिपल फॉलो करना है, जिसमें आपका रेपिटेशन एंड आपका वेट एक लेवल पे है। आप थोड़ा सा वेट बढ़ाओ, रेपिटेशन घटाओ, आप थोड़ा सा रेपिटेशन बढ़ाओ, वेट घटाओ। तो वो डिपेंड करता है कि आपको हाइपरट्रॉफी में बढ़ाना है कि आपको स्ट्रेंथ बढ़ाना है, पावर बढ़ाना है, तो उसके प्रिंसिपल के हिसाब से आपको वर्कलोड मैनेज करना चाहिए। तो एप्स डेवलप हो सकते हैं कैलोरी अगर सरप्लस, कैलोरी अगर कम करें कैलोरी इनटेक और क्वांटिटी उतना ही रखें, साथ में बाकी भी कोर एक्सरसाइजेस है बाकी तो एप्स डेवलप हो सकते हैं, सिर्फ स्पेसिफिकली वो एक्सरसाइज पे ज़्यादा डिपेंड नहीं है। अगर आपको, मैं तो सीधा बोलूँगा, अगर आपको खुद से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना है, आपको आपका बैक खराब करना है, तो आप बहुत सारे क्रंचेस करें। ओके सर, एक क्वेश्चन और था। मैं जब इंडियन टीम को बॉलिंग करने गया था तब वहाँ फास्ट बॉलर क्रंचेस कर रहे थे, साथ में ऊपर पंचेस कर रहे थे ऊपर खड़े होके, तो वो कर सकते हैं? उनका स्ट्रेंथ वो लेवल पे बढ़ गया है। ओके। जैसे अब फॉर एग्जांपल आप और मैं, अब हम दोनों का स्ट्रेंथ डिफरेंट है। आप में भी क्रंचेस बहुत आसानी से कर लोगे, मेरे को मे भी थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा। जब आपका लेवल बढ़ेगा, जब आप क्रंचेस, आपका गोल है कि आपको 30 क्रंचेस करने हैं 3 सेट्स के, जब आप 30 क्रंचेस कर पा रहे हो 3 सेट के, तो आपको वो ज़्यादा करके कोई मतलब नहीं है। तो आपको उसको थोड़ा डिफिकल्ट लेवल बढ़ाना है। ओके। या तो आप इंटेंसिटी वही रख सकते हैं, नंबर ऑफ रेपिटेशन बढ़ा सकते हैं, या आप नंबर ऑफ रेपिटेशन वही रख सकते हैं, इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं, या आप नंबर ऑफ रेपिटेशन को घटा सकते हैं। आपको जैसे मैंने बोला 30, मे बी आप 15 करो, लेकिन उसका स्ट्रेंथ लेवल बढ़ा दो, इंटेंसिटी बहुत बढ़ा। जैसे क्रंचेस करते हो पेट पे मारते हैं आपने, जैसे इसमें देखा होगा बॉडी जो बॉक्सर्स करते मिक्स मार्शल आर्ट्स, और मैंने भी काफ़ी फॉलो किया था, तब मुझे फील हो रहा था कि सिटिंग में भी काफ़ी मदद हो रही है। नहीं, ये बेसिकली क्या है, जब आप क्रंचेस कर रहे हो आपका बर्नआउट हो रहा है, या जब आप कोई भी वेट ट्रेनिंग या रेजिस्टेड ट्रेनिंग एक्सरसाइज कर रहे हो, वो मसल बर्न हो रहा है। ओके। तो जब आप उसको मारते हो तब वो बर्न कन्वर्ट हो जाता है पेन में। तो वो पेन गेट मैकेनिज्म करके एक चीज़ होता है जिसमें आप दर्द को मारता है। तो जब अब मेरा पूरा फोकस यहाँ पे है, मैंने जैसे इसको मारा वो पेन में कन्वर्ट हो गया, एक पर्टिकुलर स्पॉट पे हो गया, मेरा ध्यान वो बर्निंग से हट गया। ओके। तो ये उसलिए करते हैं। ओके। क्रंचेस करते करते वो हिट किए। हाँ, लेकिन इसका कोई रोल नहीं है कि आप हिट करो तो आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगा। ये सिर्फ एक फैंसी एक्सरसाइज है या फैंसी टेक्निक है कि दिखाने के लिए कि हम इतना वर्कलोड डाल रहे हैं। नहीं तो ये नहीं उसका रीज़न हो सकता सर कि बॉडी ब्लोज उतना लेने के लिए आसानी होती है? नहीं, अगर आप क्रिकेटर हो और आप पंचेस ले रहे हो तो आपका कोई रोल नहीं है, क्योंकि आपकी बॉडी को बॉल लगते हैं काफ़ी बार। नहीं, वैसा कुछ नहीं। जो आप पंचेस मारते हो, जो बॉल लगता है, उसमें बहुत डिफरेंस है। आप उतना स्ट्रॉन्ग पंच मार ही नहीं सकते जिस हिसाब से बॉल लगता है। राइट। तो वो मैं जो कर रहा था उसमें मैं सिर्फ पेन हिट मैकेनिज्म पे वर्क कर रहा था। पेन हिट मैकेनिज्म जो जनरली बॉडी बिल्डर्स या बॉक्सर्स के लिए काम, मतलब अब बॉक्सर्स का कैसा है, क्योंकि उनको इतने पंचेस मारते हैं, इतने पंचेस लगते हैं, तो वो अपने बॉडी को उसके हिसाब से ट्रेन कर रहे हैं कि उनको अगर 100 पंचेस मारे तो उनका बॉडी को झेल पाए। लेकिन अगर क्रिकेटर को उसका कोई जोर नहीं है, क्रिकेटर को कोई जाके पंच नहीं मारने वाला है, तो आपका जो ट्रेनिंग रहेगा आपके स्पोर्ट के हिसाब से रहेगा। उससे किलिंग एटीट्यूड एक डेवलप होने में भी मदद होता है, क्योंकि मैं बहुत अग्रेसिव फील कर रहा था उसके बाद। उससे साइकोलॉजिकली आप सोचते हो कि मैंने इतना किया, मैंने 100 पंचेस खाया या मैंने 50 पंचेस खाया तो मैं बहुत स्ट्रांग हो गया। तो साइकोलॉजिकली वो आपको बहुत हेल्प करेगा। आपको लगेगा, वो कॉन्फिडेंस आएगा कि मेरे को तो आप कुछ भी नहीं हो सकता है। बट दैट इज जस्ट साइकोलॉजिकल एडवांटेज मिल सकता है। साइकोलॉजिकल एडवांटेज है, लेकिन फिजिकली आपको आप वही हो जाते हैं। और जो कोर का है वो अलग ही एक्सरसाइज है। इससे आपको मे भी थोड़ा सा साइकोलॉजिकल एज मिलता है, क्योंकि वो करने के बाद मैं फील कर रहा था कि जैसे मुझे बॉल से डर नहीं लगता सर, क्योंकि 150 का स्पीड है अगर, तो मुझे डर लगना ही बंद हो गया उसके बाद। क्योंकि बोला यार अपन खा सकते हैं, मार खा सकते हैं। कभी आपने बॉल खाया काफ़ी बार, तो वो डर चला गया, पेन इतना नहीं हुआ फिर। तो वो एक मुझे वो अग्रेसिव भी खुद को डेवलप करना था, तो उस वजह से भी वो आपका सेल्फ बिल्डिंग में काम आएगा। ओके, यस, तो ठीक है। और कोई सर इसमें जब आप कोर स्ट्रेंथिंग की बात करते हो तो आप डिफरेंट एक्सरसाइजेज लो
उसको प्रॉपरली उस पर फोकस करो। आपका जो इंटेंसिटी ऑफ द एक्सरसाइज है उसको आप प्रॉपरली मैनेज करो। आपका जो रेपिटेशन है, आपका जो रिकवरी है, आपका जो रेस्ट है, सब चीज़ों पे ध्यान दो। ज़रूरी नहीं है कि आप 10 दिन में आप अपना 6 पैक एब्स बना सकते हैं। आप 1 महीने में भी 6 पैक एब्स नहीं बना सकते। आपको उसको प्रॉपर हर एक डिपार्टमेंट को स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि सब एक साथ काम करें। 6 पैक बनाने के चक्कर में आप स्लिप डिस्क नहीं चाहते हो। तो आपका जो एक्सरसाइजेस है शुड बी ऑल ओवर द कोर, नॉट ओनली वन पार्ट ऑफ इट। तो कोर पे ऑलरेडी हमने वीडियो बनाया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। और सर के साथ हमने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, वो भी देखिए आप। और अगर आप पर्सनलाइज अपना फिटनेस चार्ट बनाना चाहते हैं आपके हिसाब से, क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट किसी और की रिक्वायरमेंट अलग अलग होंगी, एज वाइज रिक्वायरमेंट अलग होती है और बैट्समैन बॉलर वाइज जो उनका कैलोरी बर्नआउट है वगैरह उस हिसाब से रिक्वायरमेंट सबकी अलग होती है। तो आप अगर पर्सनलाइज आपका बनाना चाहते हैं फिटनेस चार्ट तो हमसे कांटेक्ट कीजिए ईमेल आईडी पे, और सर स्पोर्ट्स फिजियो आपकी स्टडी करके आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो आपको बना देंगे। ये मैंने काफ़ी रिजनेबल रेट्स में प्रोवाइड करने की कोशिश की है, क्योंकि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक नॉलेज पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपन पहुँच पाए। तो फिलहाल के लिए इतना ही गाइस। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप में डालिए, नॉलेज बांटिए गाइस। आपका भी उससे बहुत फ़ायदा होता है, आपका भी विश्वसनीयता बहुत बढ़ती है उससे। तो फिलहाल के लिए इतना ही गाइस। थैंक यू सो मच।